ममता पंचायत का ग्राम चाटुआ परहैया टोला निवासी डोमन परहैया की 18 वर्षीय पुत्री कोशिला कुमारी पिछले होली त्योहार के समय से खांसी एवं पसली में दर्द तथा ब्लड की कमी से घर में जूझ रही थी। उन्हें चक्कर आता था, कई बार बेहोश भी हो चुकी थी। अपनी बीमारी के इलाज के लिए करीब 2 से 3 माह से चंदवा हॉस्पिटल जा रहा हूँ। इधर 1 महीने से 3 बार इलाज के लिए अस्पताल गए, कुछ टैबलेट देकर भेज दिया जाता है, न कोई सुधार है और न ही इलाज अच्छी से हो रही है। बीमार पुत्री की जान बचाने के लिए गुहार उपायुक्त जिशान कमर से लगाई और सिविल सर्जन संतोष श्रीवास्तव व कल्याण विभाग से भी ये लोग लगा चुके हैं। होली समय से हम बहुत तबीयत खराब है, खांसी हो रहा है और कमजोरी है बहुत। और 2 बार हम हॉस्पिटल गए थे सरकारी, तो बोले ब्लड बहुत कम है, इसलिए लातेहार वो रेफर कर दिए। पैसे की कमजोरी से हम जा नहीं पाए। यह ममता पंचायत का ग्राम चटुआ की टोला परहैया टोला में इस वक्त हम लोग हैं। यहाँ आदिम जनजाति के समुदाय लोग रहते हैं। यहाँ डोमन परहैया की बेटी कौशल्या कुमारी 2 महीना से वह काफ़ी बीमार है। खांसी अधिक हो रहा है, पेट और सीने में उनका जलन है। 2 बार CHC वह इलाज के लिए गया था, कल भी इलाज के लिए गया, लेकिन उसकी स्थिति को गंभीर देखकर उन्हें चिकित्सकों ने कहा कि ब्लड की काफ़ी कमी है और इलाज बेहतर तरीके से लातेहार सदर अस्पताल में हो सकता है, यह कहकर रेफ़र कर दिया। लेकिन अर्थाभाव के कारण वह लातेहार नहीं जा पाया है और इलाज उसका समुचित नहीं हो पा रहा है। उसका इलाज अगर तत्काल उपाय नहीं किया गया तो उसकी स्थिति और दिनों दिन बिगड़ती ही जाएगी।